बिगाड़ा मत। अब टाइम ठीक है, सबको बिगाड़े प्लीज, मुझे ऐसे घर जाना है। अबे यार ठंडे से खड़ा हुआ है तब पे, वो लोग आ भी गए। अबे यू कैन डू इट, कर भाई। अबे मुझे कमजोरी आती है। ऐसे नहीं करते। हाँ सही बोला, अच्छा लगेगा उसे। भाई अबे यू कैन डू इट, तू कूद ही जा पहले, डाइव दूर की बात है। तू कर सकता है। वो कपड़े नहीं लाए ना तब ऐसे यार। हम कौन से ला रखे हैं? ऐसे मत करो ना यार पूनम। अबे सूख जाएंगे तो बच्चा। ये पूनम सब ऐसी पापी हो रहा है। ओए आई एम सिक मामा। ओ आई एम सिक मामा। खोल दो। मत कर पूनम, शांति से बैठ जा। बता रहे हैं कब चल रहा होगा। अबे चले बीमार हो जाऊंगा। अबे तो अबला नारी की जैसे भाई हवा भी चाहिए भाई, यहाँ पे धूप पड़ती तो बहुत मजा भाई। नहाने के लिए सबको भिगा रही है। उसको क्या हो गया, एक जगह बैठे रहे। अबे एक जगह बैठा है। मैं तो मेरी यहाँ वीडियो में जाने के लिए आ रही हूँ, मैं तो देखने के लिए नहीं आ रही क्या। नहीं मम्मी ब्लर हो गया। ब्लर हो गया कैमरा। इससे बिगाड़ मेरा फोन का कैमरा ब्लर। अरे खुल गया, साफ हो गया। पानी को मत डाल यार, ठंडा बहुत हो रहा पानी भाई। एक बार मत पहले एक बार हो गया, ये बार डूब गई यार। इसको मत करो तो ये सब बिगाड़। वो बैल नहीं करा इसको तू वो परेशान हो गया तो इतना बिगाड़ रही है उसे। पूरा को बॉडी में सही मैं मेरे को जाना तो मेरे को पूरा बिगाड़। ये पूनम को नहीं भिगा पा रहा तुम लोग। सब पैसे भूख लगी है इन लोगों को। अब हम लोग खाए कुरकुरे। हेलो हाय हाय। पहले मैं कुरकुरे का क्यों मुंह छुपा के खा रहा है भाई? नहीं खाएगा तेरा कोई। बॉडी दिखा रहा था क्या तू? सब अपनी बॉडी दिखाना तुम्हें। वो भी तेरे नहीं है। चुप हो जा, फालतू मत बोल। अब हम जा रहे हैं घर को। फिर वो मैं ले लूंगी। अभी ऐसे रास्ते से और फिर से मेरे को टेंशन है जा रही है रास्ते देखते ही। ये ले। अच्छा सा है ना यार। मैं सिंह आया तो हाथ पकड़ ले मेरा, मैं इसका हाथ पकड़ के चलती हूँ। यहाँ से तो मेरे को भी डर आराम से। ए रुको रे, मान ले ऐसे क्या चल रहे हो? कितने बदतमीज लड़के हो तुम। हाँ चलो तुम। यार ऐसे रास्ते तो हो रहे हैं। अब ये वो पतले रास्ते से जाना है हमको। ये
इसका हालत देख लो। अब मैं चलते हुए थोड़ी वीडियो नहीं बनाऊंगी। गिर गई तो लास्ट वीडियो बन मेरी हाँ मैं चल गई थी। चल हाँ यहाँ से तो नहीं भाई मैं कैसे आ रही हूँ रास्ते मुझे पता है। चला मैं तब भी वीडियो बनाने में लगती हूँ। तो व्लॉग भी ज़रूरी है, जान भी ज़रूरी है, मेरी जान ही जाएगी सीधे। तो चप्पल पहने ना, चप्पल फिसल रहे हैं। मुझे पता है मैं कैसे जा रही हूँ। यहाँ से ऊपर जाके बहुत अच्छा लग रहा है, पर रास्ते भर के रास्ते ना बीच में से ये थोड़े में से ये रास्ता ऐसा, पर ऊपर जाके इतना अच्छा लग रहा है ना। खाली थोड़ी देर का यहाँ पे कोई रास्ता ऐसा, नीचे तो पूरा अच्छा रास्ता है। मैं पूरा जंगल जा रही हूँ मैं कैसे जा रही हूँ पता। हाँ अब यहाँ से थोड़ा मतलब सही रास्ता आने लग गया, पर यहाँ भी है जो था इतने हिस्से में था, पर रास्ता बहुत अच्छा था। ये देखो एक ये छोटा वाला है, ऊपर एक है ना। अब मैं चलती हूँ, वो लोग तो आगे भी पहुँच गए होंगे। मैं यहाँ से गिरूँगी ना, दिखूँगी भी नहीं, वो नीचे पहुँचूँगी मैं जैसे मैं चल रही हूँ। कैसे रास्ते आ रहे हैं। इधर आराम से बैठे यार तुम लोग, तो मेरी बेइज्जती कर रहे थे। मैं भी यही सोच रही थी, मैं गिर गई मैं दिखूंगी, मैं पत्थर ही पत्थर है। ये गिर गई तो फिर हम चले जाएंगे, किसी को नहीं बताएगी कि हमारे साथ आई थी। हम बोल देंगे हम पहचानते हैं। देख मेरी प्लान भी बन रही है। थोड़ी देर रेस्ट कर रहे थे, मतलब ये लोग आगे को चले गए हैं, तो हम आए थे आज जैसे यहाँ बिगट बोलते हैं नाम, दूसरे गांव से ऊपर का है ना। तो मैंने पूरा रास्ता भर दिखाई रखा है, देखना पूरी वीडियो। और मैंने तो आज का ब्लॉग में यही ख़त्म करती हूँ। अगर वीडियो पसंद तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। पूरा रास्ता भर तो आपने देख लिया, अब जाते जाते भी क्या दिखाऊँ मैं, पूरा रास्ता सेम वही है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो जितना हो सके शेयर करना, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो मत ही भूलना, मतलब हाँ ये सब। बाय।